नमस्कार, मैं अजय योगा मास्टर। आज मैं आप लोगों को कुछ सांस की ब्रीदिंग के बारे में बताने जा रहा हूँ। सांस का प्रॉब्लम बहुत लोगों को तकलीफ दे रही है। सांस बराबर आदमी ले नहीं पा रहा है। जो हम बराबर नहीं ले पाते हैं तो घुटन महसूस होती है, चक्कर आता है, माइंड काम नहीं करता है, बहुत दुख होती है। छोटे छोटे बच्चे, हर एक आदमी को सांस की प्रॉब्लम है, लेकिन अगर आप विश्वास से करें तो आपको सांस का प्रॉब्लम होगा ही नहीं कभी। आप लोग करके देखिए योगा पे ही ये सब प्राणायाम करना है। एक पैर दूसरे पैर पे हम चढ़ाएं। अगर नहीं चढ़ सकता है, किसी से तकलीफ होती है, तो हम नॉर्मली भी ऐसे बैठ सकते हैं, जैसे आसानी से जो आपको सूट करता है जैसे बैठ सकते हैं। कोई इसमें प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन अगर पद्मासन पे करें तो आपको काफ़ी फायदा होगा। बॉडी को बिल्कुल लूज करिए, चेहरे पे मुस्कुराहट लाइए। जो अच्छी चीज़ है वो चीज़ को ध्यान रखिए, जो खराब चीज़ है उस चीज़ को दिमाग से निकाल दीजिए, क्योंकि हम खराब चीज़ अगर हम दिमाग में भरते रहेंगे तो काफ़ी तकलीफ होगी उस चीज़ से। चेहरे पे मुस्कुराहट लाना चाहिए, बॉडी बिल्कुल लूज होनी चाहिए कि जो करेंगे तो बॉडी में अकड़ ना हो। योगा का मतलब ही होता है कि हम बॉडी को लूज करें, मसल्स को स्मूथ करें, अपने सांस को नाभि से लेके माइंड से लेकर के परमात्मा से हम जुड़ें। और परमात्मा बोले कि हे परमात्मा, जो भी बीमारी है, जो भी तकलीफ है अपने पास या दूसरे के पास, किसी के पास भी आ रही है, वो चीज से दूर करें और नया ऊर्जा तरंगे, नया ऊर्जा बॉडी में भरें और बेकार चीज खत्म करें। ये माइंड में परमात्मा से। और ब्रीदिंग आंख बंद करके आप ये जो आसन है ये आंख बंद करके ही करें। नॉर्मली सांस को, ब्रीदिंग को देखिए। ये जो है एक नाक से स्मूथ लीजिए, थोड़ा होल्ड करिए, और एक नाक से थोड़ा फास्ट, जितना सांस लेते हैं उतना हम फास्ट छोड़ें, और सांस होल्ड करिए, रोकिए। इस प्रकार से सांस को आप रोकिए। और तीसरा जो ब्रीदिंग है सांस का, आस्ते भी कर सकते हैं, थोड़ा फास्ट भी कर सकते हैं, जैसा आपको सूट करता है। नाक से लीजिए, मुंह से छोड़िए, मुंह से लीजिए, नाक से छोड़िए। तीसरा प्राणायाम हो गया। और ब्रीदिंग जो है
एक नाक से लीजिए, एक नाक से छोड़िए और थोड़ी ये फास्ट में कर सकते हैं। इस चीज से नर्वस होती है, थकान होता है, टेंशन होती है, तनाव होता है, जकड़न होता है, तो ये प्राणायाम से खुल जाता है, माइंड भी फ्रेश होती है। आप ये प्राणायाम जरूर करिए। आंख को बंद रख सकते हैं, आंख को खोल सकते हैं, आपके ऊपर है। जब हम आंख बंद करते हैं तो परमात्मा में लीन हो जाए, ये बहुत आपको सूट करेगा। और चेहरे पे मुस्कुराहट लेते हुए ये देखिए कि एक लौ जो है दोनों आंख के बीच में, नास्तिक में ओम का आकार दिख रहा है। अच्छी अच्छी तरंगे आ रही हैं, ऊर्जा आ रही है परमात्मा से, अपने से ऊर्जा आ रही है और वो चीज अपने आप को अच्छा कर रहा है और इस संकट से हम दूर हो रहे हैं। बॉडी को लूज करिए। आंख को खोलना है खोल सकते हैं, नहीं खोलना है तो बहुत अच्छी बात है। विवरासन जो है, भंवरा आसन बोलते हैं, जो हम पल में जिंदगी क्या हो जाए कुछ किसी को पता नहीं है, लेकिन वो गुनगुनाते रहते हैं। इस चीज से माइंड आपको करने से भंवरा आसन जो है माइंड फ्रेश होगा, नसें खुलेगी, माइंड के जितने नसें हैं खुल जाएंगे, काफ़ी अच्छी ऊर्जा उसमें प्रदान होगा और इससे माइग्रेन और सर दर्द काफ़ी ऐसी चीज़ें हैं, उस चीज़ से आपको मुक्ति मिलेगी और सांस का जो प्रॉब्लम है वो भी काफ़ी समस्या उससे सांस का हल होगा। ये अंगूठे को कान में ओनली वन टच करिए, ओनली वन ऐसा टच करिए और उंगली को आँख के ऊपर टच करिए आस्ते से, जोर से दबाने का नहीं, एकदम नॉर्मली ऊर्जा जो कि टच करने का। और ये आसन ब्रीदिंग करने का।
आस्ते से आँख को मत खोलिए, आस्ते से अपने पोजीशन पे आ जाइए पद्मासन के। और ये ज्ञान मुद्रा है, ओनली वन इससे टच करने का, इस चीज से अपने थाइस पे हाथ रखने से। ये सब आसन जब हो जाता है तो हम स्मूथ आस्ते से आंख को खोलते हैं, आस्ते आस्ते आंख को खोलते हैं। उसके पहले हम हाथ को 5 बार ऐसे तरहती को रगड़ें, प्यार से अपने आंखों पे ऐसा करा। ओम नमः शिवाय बोल के हरि बोल के आस्ते से आँख खोलो। आपकी माइंड बिल्कुल फ्रेश मिलेगा, खुद को बॉडी हल्का महसूस होगा और बॉडी में कोई भी प्रकार की प्रॉब्लम योगा से अगर हम अपने लिए करते हैं तो कभी भी कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा। थकान हो, टेंशन हो, तनाव हो, चेहरे पे झुर्रियाँ हो, बैक पेन हो, घुटने में दर्द हो, हार्ट का प्रॉब्लम हो, डायबिटीज हो, कोई भी प्रॉब्लम हो, जिस दिन हम अपने लिए करेंगे तो कोई भी प्रकार का प्रॉब्लम नहीं होगी। और जो भी मैं ब्रीदिंग में बतलाया हूँ सांस के लिए आप ये करके देखिए, आप काफी फायदा मिलेगा। जी नमस्कार।